अगर आप में दम है तो ये बताओ, इसे काटने के बाद केक निकलेगा या साबुन? जिसको केक लगता है वो वीडियो को लाइक करके सी लिखो, और जिसको साबुन लगता है वो सब्सक्राइब करके एस लिखो। चलो पूरा काटते हैं, लेकिन उसे देखने से पहले। बेटा, मुझे देखकर इग्नोर मत करना। इस बार जो भी एग्जाम में पास होना चाहता है मैं पास कर दूंगी, मगर मेरा भी एक काम करना होगा। तुम्हें इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा, और 5 सच्चे मित्र को शेयर करना होगा, और मेरे बेटे जाते जाते कमेंट में सरस्वती माँ लिख दो। दोस्तों, ये तो केक निकला जिसका जवाब सही था। कमेंट में सी लिख दो।